मैं अभी ये वाला पानी पीने वाला हूँ दोस्तों, देख सकते हो आप लोग, आपके सामने दिखाता हूँ। ये तो आप लोग बोलोगे आप वीडियो बनाने के लिए ऐसे ही झूठ बोल रहे थे। देख सकते हो ये पानी पीना पड़ रहा है। आप लोग भी जंगल में आओगे ना, ऐसा ही पानी मिलेगा आप लोगों को। कहीं पे नदी में कहीं पे पानी नहीं मिलेगा तो पीना ही पड़ेगा दोस्तों।